बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। वीवर्स, गले की तकलीफ़ या दायमी खांसी में मुब्तला मरीज़ों को सर्दियों और बहार के मौसम के आगाज़ से पहले ही बहुत मोहतात हो जाना चाहिए, क्योंकि फेफड़ों की नालियों में जमा होने वाली बलगम नज़ले ज़ुकाम के जरासीमों की अमाजगाह बन जाती है, जहाँ वो तेज़ी से नशोनुमा पाते हैं। ये बलगम कभी कभी शदीद खांसी की सूरत में भी बाहर नहीं निकलती, नालियों को जकड़े रखती है और अक्सर फेफड़ों के मोहलिक इन्फेक्शन का सबब बनती है। शदीद खांसी अमूमन लगभग 3 हफ्ते रहती है। खांसी के चंद दीगर अक़साम ठीक होने में कभी कभी काफ़ी वक्त ले लेती है। ताहम खांसी किसी भी नौयत की हो, इसका ताल्लुक निज़ाम तनफ़ुस में पैदा होने वाले किसी नुक्स से ज़रूर होता है। गले की ख़राबी, हल्की सोजिश, सांस की नाली में किसी किस्म के इन्फेक्शन को जन्म लेना या फेफड़ों की ख़राबी खांसी का सबब बनती है। खांसी का मौसर इलाज ना होने की सूरत में ये ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर लेती है। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम आपको गले की ख़राबी, हल्की सोजिश, सांस की नाली में किसी किस्म के इन्फेक्शन, खांसी और ज़ुकाम के इलाज के लिए एक ऐसा नुस्खा बनाकर दिखाएंगे कि जिसके सिर्फ 1 हफ्ते के ही इस्तेमाल से आपकी खांसी, ज़ुकाम, गले की सोजिश, हलक की सोजिश और सांस की नाली का इन्फेक्शन हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए व्यूअर्स, आज का ये नुस्खा शुरू करते हैं। व्यूअर्स, इस नुस्खे के लिए हमें सिर्फ 2 चीज़ों की ज़रूरत होगी, जिसमें सबसे पहले है अमरूद और इसके बाद जो दूसरी चीज़ हमें चाहिए होगी वो है शहद। व्यूअर्स, बहुत इजी रेमेडी है, हार्डली 3 से 4 मिनट में आपका ये नुस्खा तैयार हो जाता है। व्यूअर्स, आपने अब अमरूद को इस तरह से बारीक करके काट लेना है, जैसा कि वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है। व्यूअर्स, इसी तरह ही आपने बारीक बारीक पीसेस में अमरूद को काट लेना है और अमरूद को काटने के बाद व्यूअर्स इसे हमने तवे पर सेंकना है। जी हाँ व्यूअर्स, इसे हमने तवे पर सेंकना है, यानी तवे पर पकाना है। व्यूअर्स, जिस तरतीब से हम ये नुस्खा बना रहे हैं, आपने एज़ इट इज़ ही इसको फॉलो करना है। व्यूअर्स, वीडियो कंप्लीट देखेगा, वीडियो का कोई भी एक पार्ट मिस करेंगे तो आप ये नुस्खा नहीं सीख पाएंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल शान हेल्थी टिप्स ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ लगी घंटी के निशान को लाजमी से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको इस तरह की हेल्थ से जुड़ी मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ बिला नागा मौसूल हो सके। व्यूअर्स, आपने तवे पर रखकर इस तरह से अमरूद पकाने हैं और चूल्हे को हल्की आंच पर रखना है। ये देखें व्यूअर्स, सबसे पहले हमने इसकी एक साइड को पकाना है और फिर पककर वो कुछ इस तरह की हो जाएगी। व्यूअर्स, हमने इसकी दोनों साइडों को अच्छी तरह पकाना है, इतना पकाना है कि ये अमरूद पापड़ी नुमा हो जाए। ये देखें व्यूअर्स, अब ये पककर तकरीबन पापड़ी नुमा होना शुरू हो गए हैं और जो ही ये पककर पूरे कंप्लीट पापड़ी नुमा हो जाएंगे, यानी पापड़ जैसे ये शक्ल इख्तियार कर लेंगे, तो फिर व्यूअर्स इसको हम चूल्हे से उतार देंगे। व्यूअर्स, 5 से 10 मिनट में ये इस तरह से पककर पापड़ी नुमा हो जाएंगे। ये देखें व्यूअर्स, अब ये तकरीबन पक गए हैं और ये पककर पापड़ी नुमा हो गए हैं। और जो ये पापड़ी नुमा व्यूअर्स पककर हो जाएंगे तो फिर इसे हमने तवे से इस तरह से उतार देना है। और तवे से उतारने के बाद व्यूअर्स अब हमने इसको लंगरी में पीस लेना है। जी हाँ व्यूअर्स, अब हमने इसको पीस कर इसका पाउडर बना लेना है। ये देखें व्यूअर्स, पकने के बाद ये थोड़े पापड़ी नुमा हो जाते हैं। फिर इसको हमने पीस कर इस तरह से लंगरी में पीसना है और पीस कर इसका पाउडर बना लेना है। अच्छी तरह इसका व्यूअर्स हमने पीसना है कि ये इसका पाउडर बन जाए। व्यूअर्स, जितना इसको आप पकाएंगे उतना ही इसका पाउडर बनाने में आसानी होगी। ये देखें व्यूअर्स, पकने के बाद जब हम इसको इस तरह से कूटेंगे तो ये कुछ इस तरह से पाउडर नुमा बन जाएगा। जी हाँ व्यूअर्स, अब हमने इसको इस तरह से लंगरी से निकाल कर एक साफ़ बर्तन में डाल देना है। व्यूअर्स, हमारा ये नुस्खा तकरीबन तैयार हो गया है। जी हाँ व्यूअर्स, हमने सिर्फ इस नुस्खे में अमरूद को लिया, अमरूद को हमने तवे पर सेंक कर उसको पापड़ी नुमा किया और फिर उसके बाद उसको पीस कर इस तरह से उसका पाउडर निकाल लिया। और व्यूअर्स, जब हमने इस नुस्खे का इस्तेमाल करना है तो तब हमने इसमें इस तरह से शहद ऐड कर लेना है।
1 चम्मच के बराबर हमने इसमें शहद ऐड किया है। क्योंकि हमने 1 चम्मच के बराबर ही पाउडर निकाला है तो 1 चम्मच के बराबर शहद ऐड करके व्यूअर्स इसको हमने वक्तन फ़वक्तन खाते रहना है। जी हाँ व्यूअर्स, इस नुस्खे का इस्तेमाल हमने वक्तन फ़वक्तन करते रहना है। व्यूअर्स, इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपकी गले की सोजिश, हलक की सोजिश, सांस की नाली में रुकावट, उसके अलावा खांसी और ज़ुकाम का इलाज हो जाएगा। जी हाँ व्यूअर्स, इस नुस्खे से तकरीबन इन तमाम बीमारियों का मुकम्मल हल हो जाएगा। आपने इस नुस्खे को 1 हफ़्ता लगातार इस्तेमाल करना है। व्यूअर्स, इस नुस्खे का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके साथ साथ व्यूअर्स, अमरूद ज़ुकाम का बेहतरीन इलाज होता है। जब मरीज़ का बलगम पक कर नहीं निकलता, गले में खराश और पानी बहता है, तो इस सूरत में इसका इस्तेमाल बहुत मुफीद है। ये बलगम को खारिज करने में मुआवन साबित होता है। इसके साथ साथ व्यूअर्स, अगर टॉन्सिल्स की शिकायत हो, गले की खदूद मुतवरम हो जाए और निगलने में मुश्किल हो, तो ऐसी सूरत में व्यूअर्स इस नुस्खे का इस्तेमाल बहुत मुफीद साबित होता है। व्यूअर्स, इस नुस्खे का इस्तेमाल ना सिर्फ बालिग अफराद कर सकते हैं बल्कि ये बच्चों के लिए भी इंतहाई मुफीद है, लेकिन बच्चों के लिए इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम कर दी जाती है। व्यूअर्स, बालिग अफराद के लिए इस नुस्खे का इस्तेमाल पूरा 1 चम्मच दिन में 3 बार है और बच्चों के लिए व्यूअर्स इस नुस्खे का इस्तेमाल तकरीबन आधा चम्मच दिन में 1 बार है। जी हाँ व्यूअर्स, बालिग अफराद इस नुस्खे को वक्तन फ़वक्तन इस्तेमाल कर सकते हैं। इस नुस्खे का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं, लेकिन बच्चों के लिए तकरीबन आधा चम्मच दिन में 1 बार लाजमी है। व्यूअर्स, इस नुस्खे के सिर्फ 1 हफ़्ते के इस्तेमाल से खांसी, रेशा, ज़ुकाम, टॉन्सिल्स वगैरह से हमेशा के लिए निजात हासिल हो जाएगी। तो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो के एंड में कमेंट करके वीडियो के बारे में ज़रूर बताइएगा। व्यूअर्स, आप किसी भी बीमारी से रिलेटेड कोई भी रेमेडी पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट या मेल करके बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो उस नेचुरल रेमेडी या उस बीमारी के बारे में बनाकर आपको दिखा देंगे। व्यूअर्स, इसके साथ साथ आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल शान हेल्दी टिप्स ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ लगी घंटी के निशान को लाजमी से प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह की हेल्थ से जुड़ी मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ बिला नागा मौसूल हो सकें। व्यूअर्स, वीडियो कंप्लीट देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।